क्या आपके भी मोबाइल में आवाज नहीं आती है? कुछ भी आप चालू करते हैं, वीडियो हो या कोई कॉल आता है, पता नहीं चलता है, आवाज मिलती ही नहीं है और आप चाहते हैं फोन में आवाज नहीं आए तो कैसे हम इसे ठीक कर सकते हैं, आइए इस वीडियो में जानते हैं। सबसे पहले आपको मैं आपके सामने YouTube ऐप ओपन करके साउंड सुनाकर दिखाता हूं, क्या साउंड आ रहे हैं या नहीं। देखिए आपको दिख रहा होगा सभी वीडियो चल रहे हैं लेकिन इसकी आवाज नहीं सुनाई दे रही है और आप परेशान हैं कैसे ठीक करने हैं। कॉल भी आते हैं तो आवाज नहीं मिलती है, तो कैसे ठीक करने हैं चलिए जानते हैं। ठीक करने के लिए आप अपने फोन में सेटिंग ऐप को ओपन करेंगे। सेटिंग आपको आकर के इस तरह सर्च करना है, सर्च बार पे सेटिंग्स सर्च करेंगे आपको मिल जाएगा। आप इस ऐप पर क्लिक करके ओपन करेंगे। कैसे भी आप अपने फोन में सेटिंग ऐप ओपन करने के बाद ऊपर करेंगे और सभी के फोन में मिल जाएंगे साउंड्स एंड वाइब्रेशन। आपको यहां सभी के फोन में मिलेंगे, आपको साउंड्स एंड वाइब्रेशन पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको यहां मिलता है ये सभी ऑफ रहेगा। आप यहां देखिएगा दिख रहा होगा मीडिया वॉल्यूम ये भी ऑफ है, रिंग वॉल्यूम ऑफ है, नोटिफिकेशन वॉल्यूम ऑफ है, अलार्म वॉल्यूम सभी चीजें ऑफ है। तो आपको क्या करना है, इन सभी को ऑन कर देना है, इस तरह से कर देना है, सभी को बढ़ा देना है। बढ़ा देने के बाद छोड़ देना है और इस तरह करके देखना है कहीं साइलेंट मोड में तो नहीं है। अगर आपका ये ऑन है इस तरह से तो आप यहां ऑफ कर देंगे। ऑफ करने के बाद मैं आपको बताता हूं एक और ऑप्शन यहां दिख रहा होगा, सिम वन फोन रिंगटोन। अगर आपका इसमें नो दिख रहा है तो आप इस पर भी क्लिक करने के बाद आपको कोई भी रिंग को चूज करने के बाद बैक आना है, इस तरह से कोई भी ले लेंगे। इसके बाद आपको यहां ऊपर करने के बाद देखना है कोई और चीज तो ऑन नहीं है, जैसे कि डू नॉट डिस्टर्ब, जैसे कि देखिएगा ये ऑन है, ये भी ऑन है तो आपको ऑफ कर लेना है। इस पर क्लिक करने के बाद इसे ऑफ कर देना है। ऑफ कर देने के बाद बैक आ जाना है। अब आपका ये ठीक हो चुका है, कॉल भी आएंगे और आपके वीडियो भी प्ले होंगे तो आवाज सुनाई देगी। जैसे कि देखिएगा मैं आपके सामने एक वीडियो प्ले करके दिखाता हूं। दोस्तों क्या आपका फोन बार बार तो आपने देखा, आपको यहां दिखा कि हमने आवाज को ठीक कर दिया है और इस तरह बढ़ाकर भी देख सकते हैं। इस तरह आप आसानी से, अगर आपके भी फोन में आवाज नहीं आती है तो आप आसानी से ठीक कर सकते हैं। कॉल भी करेंगे तो कॉल भी इसमें आएगी और आवाज भी आपको मिलेंगे, तो इस तरह ठीक कर सकते हैं। अब चलिए जानते हैं अगर ये सभी करने के बाद भी अगर ठीक ना हो तो क्या करें। तो ये भी मन में सवाल होगा, तो मैं आपको बता दूं ये सभी करने के बाद भी अगर आवाज नहीं मिलती है तो आपका स्पीकर खराब हो सकता है। आप अपने स्पीकर को रिपेयर करवा सकते हो, बदलवा सकते हो और आप ठीक करवा सकते हो। सो इस वीडियो में इतना ही। जाते जाते मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूं अगर आप हमारे इस चैनल पर नए होंगे इस चैनल को सब्सक्राइब करिए। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।